हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आर के मीणा आपके अपने यूट्यूब चैनल आर के एम टेक इन्फो पर आप सभी साथियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, इस वीडियो में सूचना सहायक भर्ती परीक्षा की टाइपिंग परीक्षा के बारे में बात करेंगे। सूचना सहायक भर्ती परीक्षा में टाइपिंग करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, साथ ही सूचना सहायक भर्ती परीक्षा की टाइपिंग से संबंधित आपके मन में जो प्रश्न उठ रहे हैं उनके सटीक जवाब आपको इसी वीडियो में मिलने वाले हैं। इसलिए अंत तक हमारे साथ बने रहे। और जो अभ्यर्थी पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं उनसे अनुरोध है, हमारे यूट्यूब चैनल व टेलीग्राम ग्रुप आर के एम टेक इन्फो को ज्वाइन कर ले, जिससे आपको सूचना सहायक भर्ती परीक्षा व अन्य भर्ती परीक्षाओं की जानकारी समय पर मिल सके। दोस्तों, सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के टाइपिंग टेस्ट से आपके मन में जो प्रश्न उठ रहे हैं और आप द्वारा कमेंट करके पूछे जा रहे हैं उन सभी सवालों के जवाब एक एक करके इस वीडियो में बात करेंगे। आप द्वारा सूचना सहायक टाइपिंग से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के जवाब इस प्रकार है। सूचना सहायक टाइपिंग में कितना समय मिलेगा और टाइपिंग की स्पीड कितनी होनी चाहिए। दोस्तों, सूचना सहायक भर्ती परीक्षा में हिंदी और अंग्रेजी दोनों के लिए टाइपिंग के लिए 15-15 मिनट का आपको समय दिया जाएगा और दोनों में ही 20 शब्द प्रति मिनट आपको कम से कम टाइप करना होगा। इससे अधिक टाइप कर सकते हो, कम नहीं। दोस्तों, पहले आपकी हिंदी टाइपिंग होगी और हिंदी टाइपिंग होने के बाद 15 मिनट बाद आपको 5 मिनट का गैप दिया जाएगा और 5 मिनट बाद ऑटोमेटिक इंग्लिश की टाइपिंग शुरू हो जाएगी। दोस्तों, इस प्रकार आपको टोटल 35 मिनट परीक्षा हॉल में बैठना है। ये 35 मिनट आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए आप पूरा ध्यान से और समझदारी से टाइपिंग दें। नंबर 2, सूचना सहायक टाइपिंग कौन से कीबोर्ड पर और कहाँ पर होगी। साथियों, सूचना सहायक टाइपिंग जहाँ तक किसी न किसी कॉलेज की कंप्यूटर लैब में करवाई जाएगी। 2011, 2013 और 2018 में सूचना सहायक भर्ती परीक्षा की टाइपिंग टेस्ट सीतापुरा पूर्णिमा कॉलेज और कुक्कस, आर्या और शंकरा कॉलेज में हुई थी। तो हो सकता है इस बार भी आपकी वहीं पे टाइपिंग टेस्ट करवाई जाए। दोस्तों, अलग अलग कंप्यूटर लैब में आपको कीबोर्ड भी अलग अलग कंपनी के मिलते हैं, जैसे टीवीएस, लिनोवा, डेल आदि प्रकार के कीबोर्ड मिलते हैं। लेकिन दोस्तों, अधिकतर कंप्यूटर लैब में लिनोवा या डेल के फ्लैट कीबोर्ड मिलते हैं। इसलिए आपको खड़े जो टीवीएस वाले और फ्लैट दोनों प्रकार के कीबोर्ड पर आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए, जिससे कंप्यूटर लैब में आपको किसी प्रकार का कोई भी कीबोर्ड मिले आपको किसी प्रकार की परेशानी नहीं हो। नंबर 3, सूचना सहायक टाइपिंग में लाइन बाय लाइन या पूरा पैराग्राफ टाइप करने के लिए आएगा। दोस्तों, सूचना सहायक टाइपिंग में पूरा पैराग्राफ एक साथ आपको दिखाई देगा और उसके नीचे वाले हिस्से में आपको टाइपिंग करनी होगी। नंबर 4, क्या पैराग्राफ टाइप करते समय शब्द हाईलाइट होंगे। हाँ दोस्तों, ऊपर वाले हिस्से में जिस शब्द को आप टाइप कर रहे हैं वह टाइप हाईलाइट रहेगा। नंबर 5, सूचना सहायक टाइपिंग करते समय क्या बैक स्पेस का उपयोग कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, बैक स्पेस का उपयोग आप कर सकते हैं, लेकिन बैक स्पेस का उपयोग तब तक कर सकते हो या अपनी गलती को सुधार सकते हो जब तक आपने उससे अगला शब्द टाइप करने के लिए स्पेस बार का उपयोग नहीं किया है। यानी स्पेस बार का एक बार उपयोग कर लेते हो, उसके बाद आप बैक नहीं आ सकते हो। बैक आते हो तो वह गलती मानी जाएगी। नंबर 6, क्या माउस का उपयोग कर सकते हैं। साथियों, टाइपिंग करते समय बीच में आप माउस का उपयोग नहीं कर सकते। यदि आप टाइपिंग समय से पूर्व कर लेते हो और आप उसको सबमिट करना चाहते हो तो उस स्थिति में आप सबमिट करने के लिए माउस का उपयोग कर सकते हो। क्या सूचना सहायक की टाइपिंग करते समय सेव करना पड़ेगा। दोस्तों, सूचना सहायक टाइपिंग करते समय आपको सेव करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि समय पूर्ण होने पर वह ऑटो सेव हो जाता है। यदि आप 15 मिनट पूर्व पूरा पैराग्राफ टाइप कर लेते हो, उस स्थिति में आप सबमिट बटन पर क्लिक करके उसे सेव कर सकते हैं। कैसे पता चलेगा कि टाइपिंग टेस्ट समाप्त हो चुका है। अभ्यर्थी द्वारा टाइपिंग टेस्ट अवधि पूर्ण कर लेने पर होम पेज पर टाइपिंग टेस्ट कंप्लीट लिखा हुआ दिखाई देगा। इससे यह स्पष्ट हो जाएगा कि आप टाइपिंग टेस्ट आपका समाप्त हो चुका है। नंबर 9, सूचना सहायक की टाइपिंग कैसे जांची जाएगी। साथियों, सूचना सहायक की टाइपिंग की जांच अभ्यर्थी द्वारा टाइपिंग किए गए शब्द और स्पीड की जांच सॉफ्टवेयर द्वारा की जाती है। नंबर 10, क्या सूचना सहायक की टाइपिंग के लिए नंबर दिए जाएंगे। दोस्तों, सूचना सहायक टाइपिंग के लिए किसी प्रकार के कोई अंक नहीं दिए
केवल न्यूनतम 20 शब्द प्रति मिनट आपको सही टाइप करना है। तय समय में न्यूनतम स्पीड से आप यदि टाइप करते हो तो आपको उत्तीर्ण घोषित किया जाएगा, और समय पर आप नहीं कर पाते हो तो आपको अनुत्तीर्ण घोषित कर दिया जाएगा। नंबर 11, सूचना सहायक की हिंदी टाइपिंग में अल्टर की का प्रयोग किया जा सकता है। दोस्तों, सूचना सहायक की हिंदी टाइपिंग करते समय आपको अल्ट की का उपयोग नहीं करना है, क्योंकि जहाँ तक है सूचना सहायक की टाइपिंग में इस प्रकार के कोई शब्द नहीं आएंगे जो आपको अल्ट की का प्रयोग करना पड़े। इसी के साथ दोस्तों, अंग्रेजी टाइपिंग करते समय आपको एक विशेष रूप से ध्यान रखना है, क्योंकि इसमें केस सेंसिटिव होगा, इसलिए स्मॉल को आप स्मॉल और कैपिटल को कैपिटल ही टाइप करें। यदि ऐसा नहीं करते तो वह आपका त्रुटिपूर्ण यानी गलत माना जाएगा। साथियों, आप द्वारा पूछे जा रहे अधिकतर सवालों के जवाब मैंने इस वीडियो में बता दिए हैं, लेकिन दोस्तों इसके अलावा भी कोई आपके मन में सवाल है तो आप कमेंट करके बताएं, उसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों और भी कोई आपको जानकारी चाहिए तो सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के संबंध में कमेंट करके बताएं। साथ ही दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, और सूचना सहायक व अन्य भर्ती परीक्षाओं की ताज़ा व नवीनतम जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल व टेलीग्राम ग्रुप आरकेएम टेक इन्फो को ज्वाइन कर लें, और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले, जिससे नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।